हाँ इसको भी खाना है, हाँ। जुकाम ही खत्म हो गया। ये वाली है क्या जुकाम जो अभी करी तूने? इतना करना पड़ रहा है क्या तेरे को जुकाम के लिए? क्या नाम है तेरा? अच्छा, ढंग से बोल। और बता इसके अलावा। बस इसके साथ में कफ कभी नहीं गए। इसको तो बोलने दो। हाँ अच्छा आप बोलो। हाँ बोलो बेटा, कैसे आना हुआ? बताओ कहाँ के लिए आए हो आप? जुकाम के लिए आए हो? जुकाम करनी है? जुकाम करनी है आपको? तो अरे भाई कहाँ के लिए आए हो बताओ ठीक से ना। बोलो बेटा ढंग से। भगानी है? अच्छा अच्छा, तो आप परेशान हो क्या इससे? क्या परेशानी है? छींकी आ जाती है ना? तो इससे क्या हो? छींक लो, क्या हो गया? अच्छी खत्म। तो मुंह से क्यों? कितने साल के हो आप? मुंह 6 से ईयर। बोलो, मुंह से। तो फिर मम्मी की गोदी में क्यों बैठे हो? गोदी में अच्छा लगता है क्या? डॉक्टर से डरते हो क्या? ऐसे बोलो ना, डरता तो मैं सोचूं कि आप क्यों नहीं बैठ पा रहे। ठीक है, क्या डर लगता है आपको डॉक्टर से? ठीक से खड़े हो। ये दिलाई थी। एक मिनट, इलाज तो यहाँ पड़ा है, उसमें नहीं है। इलाज तो इसमें है। हाँ बोल। हर मरीज की चाबी मरीज के अंदर लगी हुई होती है, घुमाने वाला चाहिए। हाँ बेटा बोलो। आपके दांत कौन खा गया है? नहीं, ये तो टूटा है। ये पीछे आ रहे हैं आपके दांत, आगे क्यों नहीं आ रहे? शर्माते हैं क्या ये दांत भी आपकी जैसे? तो आगे आनी चाहिए ना, तो पीछे की तरफ क्यों आ रहे हैं? सही हो जाएंगे। क्या हुआ और था? ऊपर वाले दांतों में क्या हो गया? सही है क्या? सही लग रहा है आपको? कोई दिक्कत नहीं, दांतों में दर्द भी नहीं है आपको? ठीक है, पॉटी ठीक हो रही है? बताओ बताओ बताओ। पॉटी ठीक हो रही है क्या? ठीक है। ठीक से बात करो, ठीक से बात करो। और टॉयलेट, यूरिन जा रहा है? यूरिन, टॉयलेट। बाथरूम। सुसु। अच्छा, स्कूल कौन सा है? क्या खेल पसंद है क्या तेरे को? खेल कैसे खिलाते हैं क्या वहाँ पे? गेम्स मस्त है स्कूल। दोस्त हैं क्या तेरे? कितने दोस्त हैं? टीम का लीडर हूँ। ओ तुम्हारे, फुटबॉल तो स्केटिंग। हैं? स्केटिंग। स्केटिंग टीम लीडर? तो क्या करता है तू टीम लीडर? रेस लगाता हूँ खुद से ही या औरों से? मजे से। अच्छा, टीम लीडर हूँ। अच्छा, तो तेरे को क्यों बनाया टीम लीडर? क्योंकि तू हंसता है, मम्मी की गोदी में बैठना पसंद करता है, शर्माता है, इसलिए टीम लीडर बना दिया? नहीं, तो क्योंकि मैं फास्ट चलता हूँ। अच्छा, तो फास्ट चलना पसंद है क्या तेरे को? तो कार भी चलाता है क्या तू? नहीं, तो स्कूटी। पसंद है क्या तेज? नहीं। तो कार नहीं चलाते हो? नहीं। फास्ट चलना पसंद। तो गाड़ी तेज चलाना पसंद है क्या पापा का? पापा वो बोलते हैं कि तेज चलाओ पापा। तेज चलाने में तो डर लगता होगा ना? नहीं। नहीं लगता तेज? बल्कि बैठ मजा आता है तेज चलाने? पक्का बता ना, हाँ। मैं ले जाऊंगा तेरे को कार में बैठा करके, तेज भगाऊंगा कर 200 की स्पीड। डर लगेगा फिर? स्पीड से भगा दूंगा। कितनी? 80। 80 ज़्यादा होता है? 200 ज़्यादा होता है? 800। 800 वाली? अच्छा मत कर रहा है। तो ये क्या था, मतलब यहाँ रखा हुआ है क्या 800? सीधे खड़े हो बिल्कुल। ऐसे क्या कर रहे हैं? ले बैठ जा तू। ऐसे किसका एक्शन है ये? ये मुनीम जी है क्या तू? मुनीम जी है क्या? नहीं। तो ऐसे ऐसे क्यों किया? और सही भी कर दिया फिर तूने इसको 800 को? 80 को 800 बना दिया तूने 2 बार ऐसे? हैं? ठीक से बैठ।
खिलवा लो बस, है ना। खिलाने में कोई वो नहीं है, खेलने में सही है, बहुत बढ़िया। ज़्यादा बढ़िया। ये ये ऐसे नहीं बैठेगा ना मुझे, हाँ, एक जगह नहीं बैठेगा। एक जगह कब बैठता है? सोता है उसमें लड्डू। करने दो ना उसको, तो करेगा, तो आदत थोड़ी सुधरेगी। वो तो और कुछ कर लेगा, बैठा बैठा भी कर लेगा। डर लगता है रात को सोता है तो? चमकता है कभी कभी बेटा? सपने आते हैं कोई? सपने हाँ क्या? सुबह आते हैं, रात को नहीं आते। सुबह मतलब सुबह आते हैं। स्कूल जाता है जब? नहीं, तो जब सुबह होती है जब आते हैं। सुबह होती है यानी 5 बजे 6 बजे? नहीं, तो छह तो दोपहर में। दोपहर में सुबह के सपने आते हैं? सुबह सुबह मॉर्निंग बोल रहे हैं ना। हाँ, मॉर्निंग में। क्या सपने आते हैं? चल छोड़िए, नहीं, नहीं दूंगा। बता दे यार। नहीं दूंगा। कार आती है क्या उसमें? स्केटिंग क्या आता है उसमें? मॉन्स्टर आता है क्या तेरे? मॉन्स्टर भी नहीं आता। कार का आता है। कार क्या कर रहा है तू? कार सही कर रहा है वहाँ पे? नहीं, कार मैकेनिक। तो क्या सपना आता है बता? अरे ठीक से आंसर दो। ठीक से क्या देगा? नहीं दे पाएगा। पेटीएम में जाते हो क्या? हैं, पीटीएम में जाते हो क्या? हाँ, कौन लेके, किसको लेके जाता है तू पीटीएम? मम्मा। बताओ जी, क्या और रिपोर्ट है पापा। स्कूल की? अच्छी नहीं है इसकी। क्या? स्टडी में तो क्या बोलते हैं? बी आता है, इसको ज़्यादा नोटी है। नहीं, वो क्या बोलते हैं वो बोलो आप, उनकी लैंग्वेज। बिहेवियर क्या? नहीं, आप उनकी लैंग्वेज बोलो जो टीचर बोलती है ना इसके हाँ इसके हाँ, बाद। बिहेवियर इशू बताते हैं। क्या behavior issue? मिसबिहेव करता है थोड़ा ज़्यादा। क्या होता है मिसबिहेव? मारता है? हाँ, मार भी देता है। सही है यार, तेरा तो डॉन बनेगा पक्का। मैम के बोलने से पहले लंच बॉक्स खोल लेगा, अपने आप से वॉश करता है। पेपर इकट्ठे करके फाड़ लेता है। पढ़ाई के अंदर ध्यान नहीं देता। लिखते हैं ना, जब तू नहीं लिखेगा अलग से लिखवाना पड़ेगा उसको। एक पीरियड तो वॉशरूम में ही छोड़ देते। वॉशरूम में जाती- कितनी बार वॉशरूम जाता है तू? 10 बार चला है स्कूल में, घर आते ही बंद हो जाता है पेशाब। नहीं, अच्छा, तेरे को पढ़ाई में मन नहीं लगता है क्या? हाँ, यूँ बोलना सीधा सीधा। तो मैडम को क्यों नहीं बोलते? तो मैडम मैं वो पढ़ना नहीं है। नहीं, क्यों? ये ऐसा नहीं बोल सकता। क्यों डांटती क्यों? नहीं, प्रिंसिपल मैम के पास जाऊंगा। अच्छा, तेरे को पीटा है क्या स्कूल में कभी किसी? हाँ, पिटाई की तेरी वहाँ पे? बिल्कुल नहीं। अच्छा, तो मैं कह रहा हूँ तू, तेरा पढ़ाई में मन क्यों नहीं लगता है नहीं दूंगा कभी भी। कुछ मजे तो आते नहीं है। पढ़ने में? हाँ, मजे चाहिए तेरे को? हाँ। जैसे फिर क्या क्या काय में मजे आते हैं तेरे को? मैथ्स में आता है। नहीं, मैथ्स में अच्छा है ये। ऐसे करता हूँ। नहीं, मैथ्स में फर्स्ट आऊंगा। सही बता तू मेरे को, कितने दिन से बीमार हो रहा है तू? मैथमेटिक्स। हमेशा हो रहा हूँ। हमेशा से। अच्छा, मुझे नहीं आते पढ़ने में। तो मैथ पढ़ने में मजा आते हैं ना? तो मैथ वाली टीचर तुम प्यार करती ना फिर? हाँ, लेकिन डिपार्टमेंट में नहीं। तो जब मैथ्स पीरियड होता है जब हाँ। डिपार्टमेंट में नहीं। कभी कभार तो रोक लेती है। हैं? रोक लेती है? हाँ, जब सारे बच्चे पढ़ना करते जब भेजती है। पेट सही है? इसका हम्म। पेट तो सही है। भूख? भूख इसकी फेवरेट चीजें होती है तो सही है। क्या फेवरेट है तेरा भाई? नहीं, भूख तो वैसे सही है। फेवरेट भी है कि तेरा कुछ? क्या? पिज्जा, हाँ, और बर्गर, और बस 2 ही चीज पसंद नहीं तेरे को? पिज्जा बर्गर? हाँ? नहीं, एक चीज और। हाँ? एक चीज और। किसके? बताना है तो क्या पसंद है? आइसक्रीम। आइसक्रीम और फ्लेवर? तो अभी भी खाता हूँ। अभी मंगवाता हूँ मैं। खाता हूँ।
कौन सी आइसक्रीम मंगवाऊं तेरे लिए? बता यार कौन सी आइसक्रीम मंगाऊं, जल्दी बोल, मैं टाइम नहीं फिर। चोकोबार। चोकोबार यानी चॉकलेट पसंद है तेरे को, राइट? लगी खाऊंगा नहीं कभी। क्यों? ज़्यादा होशियार मत बने, मेरे को डॉक्टर की सलाह मत दे। मंगवा रहा हूँ मैं, मत खाना तू, है ना? खाएगा ना तू? खाएगा यार, मुझे लग रहा है खाएगा। चोकोबार मत लाना भैया, ले जा बस, है ना? 4 चोकोबार मत लाना, ठीक है? हाँ ठीक है, ये लेता है। अब तू सही होने वाला है, पता है तेरे को? 240 ही है। मुझे बहुत साउंड कर रहा है। कोई बात नहीं, कर ले। अच्छा हाँ, पुरानी बीमारियां बताइए जी। बस ये कि पुरानी हाँ, पुरानी ये काफी है हमेशा से। क्या होता है? अब आप बोलो, छाती इसका में काम ना हो गया। इस होता है ना, जब खड़खड़ की आवाज आती है, और जब नाक के आता है तब नॉइज स्टार्ट हो जाती है इसकी नॉइज। जैसे खड़खड़ दोपहर नहीं की होगी ना जब तक ये नॉर्मल नहीं होगा, अब शाम हो गई ना वापस स्टार्ट हो गई। शाम और सुबह। हाँ, पानी का जैसे टच हुआ ना इसकी स्टार्ट हो गई। पानी मतलब जैसे पानी नहा लिया, ज्यादा हाथ वाथ धो लिए, वो होते ही नेचुरल चीज तो। बाथिंग, वॉशिंग और इवनिंग में मतलब बाहर चला गया तो हो। सुबह शाम और ठंडे से। हाँ, ठंडा खा लिया तो खाने से नहीं। क्या होता है कि खड़खड़ की आवाज आती है फेस में, बलगम निकलता है। हाँ, अभी तो ब्लॉक करने लग गया, पहले नहीं निकलता था। अच्छा, तो निमोनिया हुआ है क्या इसको बचपन में? कोई दवाई लंबी चली, जिसकी इलाज जिसका लंबा चला? इसका चला था यहाँ पे। वाइट स्पॉट है? नहीं, वाइट स्पॉट नहीं थे तो नसें बंधी हुई थी, बर्थ मार्क था ना, उसके नीचे नसें बंधी हुई थी। अच्छा। उसका चला था इलाज। इधर तो दिखा। वो सिप्ला की छोटी सी टेबलेट रखते थे बस। अच्छा, नसों का गुच्छा बंधा हुआ था, अब तो नॉर्मल हो गया, बिल्कुल सही हो गया। पर ये स्पॉट से कैसे हो रहा है वाइट? स्पॉट्स तो मैंने दिखाया था, तो पेट में कीड़े बता रहे अभी हुए हैं पेट spots में तो। नहीं है तेरे कीड़े? हैं? तेरे दिमाग में है कीड़े? नहीं। हाँ। मीठा ज्यादा खाता है ये। मीठा पसंद है ना तेरे को? हाँ। स्वीट डिजायर। तो कार चलाना, तेज चलना और मीठा पसंद है। स्पोर्ट ऑन राइट चिक, वेरिकोस क्लस्टर टू कैलोपैथी में। और इसमें एलोपैथी तो कई दफा देना चाहिए। आसिफ जी है। एलोपैथी नहीं, इसके इससे होता है जैसे एंटीबायोटिक देते हैं, टैबलेट्स वगैरह देते हैं, उतने दिन तो थोड़ा सही होता है, पूरा प्रॉपर तो नहीं होता, थोड़ा होता है। फिर जैसे खत्म हो गई ना, तो वो जुकाम तो वैसे ही वैसे होता है। तो मैंने इसको शायद 1-2 मैंने वहाँ भी दिखाया था इसको। ये अपने सब्जी मंडी के सामने है ना, आपके एलोपैथी की है, क्या नाम, उनका नाम ध्यान नहीं मेरे को। अपनी लालकोटी? आशीष है। नहीं ये आशीष जी को तो यहाँ दिखाते थे। हम्म, जब तो दवाई ली तो ठीक हो जाता था, वापस वही समस्या। फिर ये अपने अजमेर रोड के ऊपर सुशीलपुरा वो है ना कट, श्याम नगर वाला, उसके यूँ चलेंगे वापस अपना सोडा लगी तरफ, तो वो एक दुकान है, होम्योपैथिक डॉक्टर साहब बैठते हुए, चश्मा लगाते हैं। एसपी जी है, क्या नाम, गोरे से है। जमुना डेयरी वाली कौन? हाँ, जमुना डेयरी वाली, मेन रोड पे। चल। मेरे किसी ने बताया था, तो 1 या 2 मैंने दिलाई थी। हाँ, तब तो फायदा है बस। बजाना भी पसंद है कि तेरे? डांस? नहीं, बिल्कुल नहीं। क्यों डांस क्यों नहीं पसंद है बेटी? मुझे नहीं आती। आती नहीं है, दूसरे करते हैं जो भी पसंद नहीं है, हैं? हाँ। दूसरे लोग करते हैं वो भी पसंद नहीं। फिर मेरे को मालूम था आपका यहाँ का, क्योंकि मेरे तो वहाँ मिला था आपसे, पुरानी बस्ती नारवल स्कूल से पहले, बिल्कुल सामने। हाँ, वहाँ क्यों मिले थे? मैं मेरी आंट के लिए मिला था आपको, इसके आंखों की दवाई ली थी मैंने। मेरे से दवाई लिया आपने? वहाँ से 1 दिन मिली बस वो। अच्छा। कोरोना से पहले की बात है शायद, या बाद की बात है शायद, बाद की बात है शायद, बाद की बात है। क्या हो गया था आँख में? ये मेरे आँख में ये क्या बोलते हैं उसको, कैक्टस। अच्छा।
अब तो खैर मैं काबरा साहब की दवाई लेता हूँ। ऑपरेट करवाए? नहीं, ऑपरेट के लिए अभी उन्होंने मना कर दिया कि आपका भी ठीक है। तो बिल्कुल मेन रोड से सीधा दिखता आपको, तब मिलाऊंगा। तब आपने मेरे को बताया था यहाँ भी आपको।